ईद का असली मज़ा तभी है जब दस्तरखान पर हो रसीली गर्मा गर्म बिरयानी। आज बना रहे हैं एक ऐसी स्पेशल बिरयानी जो मेहमान भी तारीफ किए बिना ना रह सकें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में चिकन, अदरक लहसुन पेस्ट, ग्रीन चिली पेस्ट, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, ज़ीरा, बादियान के फूल, बड़ी इलायची, साबुत काली मिर्चें, लौंग, दालचीनी, हरी इलायची और दही शामिल करेंगे। सभी मसालों को चिकन पर अच्छी तरह से लगाकर इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए मैरिनेट कर दें। जब तक चिकन मैरिनेट हो रही है, दूसरी साइड पर राइस बॉईल करें। एक पैन में हस्बे ज़रूरत पानी, तेज़ पत्ता, ज़ीरा, बड़ी इलायची, लौंगे, दालचीनी, बादियान का फूल, नमक शामिल कर उबाल आने दें। जब पानी में बॉईल आ जाए तो चावल शामिल कर एक दफ़ा इसको स्टर करें और कुक होने दें। चावल बॉईल करते हुए भी मैंने 1 टीस्पून सैफरन वाटर इसमें शामिल किया है। चावल हम 2 स्टेज पे बॉईल करेंगे। एक 70% कुक कर निकाल लेंगे और फिर हम दोबारा 80% चावल कुक कर बाहर निकालेंगे। चावल को किसी स्ट्रेनर पर फैलाकर थोड़ी देर के लिए रख दें। और अब मसाला तैयार करते हैं। एक बड़े पॉट में मैरिनेट किया हुआ चिकन और ऑयल शामिल कर आलू शामिल करें और अब थोड़ा सा जर्दी का रंग इस तरह से फैला दें। मिक्स कर कवर करें और 10 मिनट के लिए कुक कर लें चिकन। अब एक बोल में टमाटर, पुदीना, हरा धनिया, आलू बुखारे, बारीक कटी हुई अदरक, 1 चमचा गरम मसाला, कुछ हरी मिर्चें शामिल कर मिक्स कर एक साइड पर रख लें। एक बाउल में दही, बारीक पिसा हुआ जायफल और जावित्री का पाउडर, जर्दा कलर, केवड़ा वाटर, सैफरन वाटर शामिल कर अच्छी तरह से मिक्स करें और एक साइड पर रख लें। यहाँ पर हमारा चिकन बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इस पर थोड़ा सा सूखा जर्दे का रंग शामिल कर दें। अब एक चमचे की मदद से तमाम चिकन और आलूओं को एक साइड पर लगा लें और अब मुर्गी और आलूओं के ऊपर इस तरह से तमाम मसाला लगा दें। अब इस पे दही वाला मिक्सचर शामिल करें। थोड़ा सा दही का मिक्सचर सेंटर में लाजमी डालें। अब 70% वाले चावल पहले डालें, फिर 80% की लेयर लगाएं। अब चावलों को अच्छी तरह से स्पून की मदद से इस तरीके से फैला लें। चावलों को बॉईल करते हुए 1 प्याली पानी मैंने रिजर्व कर लिया था। पानी, तेल शामिल कर कवर करें और जब इस तरह से स्टीम नज़र आने लगे तो इस पर कोई भारी सा वेट रखकर इसको 10 से 12 मिनट के लिए दम दे दें। एक स्पून को बेस पर टच करें। स्पून में पानी ना हो तो समझे बिरयानी दम हो चुकी है। अगर आपको रेसिपीज पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सेवर द टेस्ट, शेयर द लव।